Welcome to United Motorsports by umerashraf. व्यूअर्स, आज जिस बाइक का रिव्यू हम आप लोगों के लेके आए हैं दैट इज अ यामाहा R6 2012 मॉडल। मैंने बहुत सारे यामाहा R6 देखे हैं बट ऐसा यामाहा R6 मैंने आज तक नहीं देखा। वन ऑफ इट्स काइंड इन पाकिस्तान। बहुत खूबसूरत, अच्छी कलर स्कीम और दुनिया जहान का आफ्टर मार्केट सामान इसके ऊपर लगा हुआ है। डिटेल में बात करेंगे उन तमाम पार्ट्स के बारे में, इस बाइक की डिटेल्स के बारे में। उससे पहले आपको रिमाइंड करवा दूं कि आपने अगर अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो बेल आइकन को प्रेस करें, हमारा चैनल सब्सक्राइब करें ताकि आप हमारे आने वाली लकी ड्रॉ के लिए एलिजिबल हो जाएं और हमारी वीडियोस आप तक पहुंच सकें। तो व्यूअर्स, बात करते हैं यामाहा R6 के बारे में। यामाहा R6 इज़ ए 4 स्ट्रोक 4 सिलेंडर डॉक इंजन इनलाइन 4 विच प्रोड्यूस 108 हॉर्स पावर, 108 हॉर्स पावर प्रोड्यूस करने की सलाहियत रखता है। 6 स्पीड रिवर्स ट्रांसमिशन गियर इसके अंदर होते हैं। EFI टेक्नोलॉजी है, वाटरप्रूफ है। टॉप स्पीड 265 किलोमीटर पर आवर की टॉप स्पीड करने की सलाहियत रखता है। चलते हैं इस बाइक की डिटेल्स की जानिब, दिखाते हैं इस बाइक का 360 आपको और डिटेल्स बताते हैं इसकी जेनेरिक डिटेल्स और स्पेसिफिक बाइक के बारे में कि स्पेसिफिक बाइक पे क्या क्या चीज़ें लगी हुई हैं। तो चलते हैं अपनी डिटेल्स की जानिब। जी, तो ये व्यूअर्स, ये है इसकी फ्रंट एग्रेसिव लुक्स। फ्रंट के ऊपर LED बेस्ड हेडलैम्प्स दिए गए हैं। सेंटर के अंदर पार्किंग लाइट दी गई है। इस बाइक के ऊपर हॉट बॉडीज़ का आफ्टर मार्केट ब्लैक वाइजर इंस्टॉल किया गया है। फ्रंट टायर की बात की जाए तो फ्रंट के ऊपर 120/70/17 का टायर लगाया गया है। फ्रंट के ऊपर ड्यूल डिस्क ब्रेक विद ड्यूल पिस्टन कैलिबर दी गई है। अपसाइड डाउन शॉक्स इसके अंदर दिए गए हैं। रेडिएटर आपको नज़र आ रहा है। 4 सिलेंडर के 4 एग्जॉस्ट नज़र आ रहे हैं। ब्रिजस्टोन के इस बाइक के अंदर टायर इंस्टॉल किए गए हैं। इस बाइक के अंदर आफ्टर मार्केट लेवर्स लगाए गए हैं गोल्डन कलर के। उसके अलावा इस बाइक के ऊपर क्रैश गार्ड्स लगाए गए हैं। इस बाइक के ऊपर इंजन गार्ड्स लगाए गए हैं और इस बाइक की कंडीशन ओवरऑल आप देख सकते हैं बिल्कुल साफ़ सुथरी है, नीट एंड क्लीन। किसी किस्म की कोई स्पॉट नहीं है, कोई कुछ नहीं है। इस बाइक के अंदर अपना ओरिजिनल कैट अभी तक लगा हुआ है। एक्रा पावर का एग्जॉस्ट लगा हुआ है। आफ्टर मार्केट इसके जो है ना आपको फुटरेस्ट दिए गए हैं। आफ्टर मार्केट ब्रेक लेवर पेडल दिया गया है। साफ नीट एंड क्लीन स्विंग आर्म है। इसके ऊपर व्हील स्पूल्स लगाए गए हैं। रेयर के ऊपर सिंगल डिस्क ब्रेक विद सिंगल पिस्टन कैलिबर लगाई गई है। बैक टायर की बात की जाए तो 190/50/17 का टायर लगाया गया है। इसके ऊपर टेल टेडी लगाई गई है और इसके अपने ओरिजिनल इंडिकेटर्स लगाए गए हैं। नंबर भी इस बाइक का बहुत स्पेशल है। 600 बाइक है सीसी और 600 इस बाइक का नंबर है। टायर की कंडीशन आप देख सकते हैं, इट्स इन गुड कंडीशन। इस बाइक के ऊपर कार्बन फाइबर का रेयर मडगार्ड इंस्टॉल किया गया है। तमाम बाइक की तरह एक पावरफुल मोनो शॉक इस बाइक के अंदर लगाया गया है। उसके अलावा इसकी रेयर लाइट, इसकी अपनी LED बेस्ड ओरिजिनल लाइट इसके अंदर लगाई जाती है। उसके बाद इस तरफ आते हैं तो इस तरफ अभी आपको देख सकते हैं कि आफ्टर मार्केट फुट पैक्सेस के ऊपर लगाए गए हैं। आफ्टर मार्केट ब्रेक गियर लेवर इसके ऊपर लगाया गया है। इंजन गार्ड लगाए गए हैं, क्रैश गार्ड्स लगाए गए हैं। उसके अलावा बाइक की ओवरऑल कंडीशन भी आप इस साइड से भी देख सकते हैं, बिल्कुल साफ़ नीट एंड क्लीन, किसी किस्म का कोई इसके अंदर मेजर स्पॉट नहीं है। टॉप के ऊपर से ऊपर की जानिब चलते हैं तो टैंक के ऊपर एक टैंक प्रोटेक्शन
पूरा कवर लगाया गया है। इस कवर की अगर आप प्राइस की बात करें तो अप्रॉक्सीमेटली 40,000 रुपीज़ का ये कवर है। उसके अलावा ट्रैक्शन पैड्स इसके ऊपर लगाए गए हैं। चलते हैं इसके स्टीयरिंग की जानिब। स्टीयरिंग के ऊपर आफ्टर मार्केट स्टीयरिंग डंपर लगाया गया है। स्टीयरिंग डंपर का पर्पज़ आप जानते हैं कि आपको हेल्प आउट करता है जब आप बाइक लीन करते हैं तो वापस उठाने के लिए। तीनों इमोलाइज़र कीज़ इसके साथ दी गई हैं। ये एक दो कीज़ हैं, एक स्पेयर की ऑलरेडी इसके साथ अलहदा से भी है। तीनों इमोलाइज़र की इस बाइक की साथ हैं। ग्रिप्स की जानिब चलें तो राइट साइड के ऊपर आपको किल स्विच की ऑप्शन दी जाती है और सेल्फ स्टार्ट की ऑप्शन दी जाती है। लेफ़्ट साइड के ऊपर आ जाएँ तो आपको हैज़र्ड लाइट्स की ऑप्शन दी जाती है, डिपर की ऑप्शन दी जाती है, लो हाई की ऑप्शन दी जाती है। उसके अलावा इसके अंदर इंडिकेटर की और हॉर्न की ऑप्शन दी जाती है। मीटर की जानिब चले जाएँ तो 12,253 इस बाइक की माइलेज है। इसके अंदर आपको माइलेज की ऑप्शन दी जाती है, ऑडियो मीटर की ऑप्शन दी जाती है, टेम्परेचर की ऑप्शन दी जाती है, आरपीएम की ऑप्शन दी जाती है। उसके अलावा यहाँ पर आपको इसकी स्पीड की ऑप्शन भी दी जाती है। ओवरऑल बाइक की कंडीशन इज़ वेरी गुड। इट्स वन ऑफ द बेस्ट बाइक आई हैव एवर सीन इन 2012 मॉडल। बाइक की एसेसरीज़, बाइक की कंडीशन आउट क्लास है और डेफिनेटली इसकी जो प्राइस है वो इस बाइक की कंडीशन और आफ्टर मार्केट पार्ट्स के मुताबिक है। इसके ऊपर अप्रॉक्सीमेटली 2 से 2.5 लाख रुपए के आफ्टर मार्केट पार्ट्स इंस्टॉल किए गए हैं और बाइक की कंडीशन इसकी खूबसूरती में मज़ीद इजाफा करती है। ये कलर कम्बिनेशन भी बहुत ज़्यादा रेयर है और बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत है। तो व्यूअर लास्ट में लिए चलते हैं आपको इसके प्राइस सेगमेंट की जानिब। आपको इसका साउंड टेस्ट चेक कराएंगे और उसके बाद बात करेंगे इसकी प्राइस के बारे में। तो व्यूअर्स ये था इस यामाहा R6 का रिव्यू। 2012 का मॉडल, 2020 का इस्लामाबाद रजिस्टर्ड विद लॉट ऑफ आफ्टर मार्केट एक्सेसरीज इंस्टॉल्ड ऑन दिस। और इस बाइक की प्राइस हम डिमांड कर रहे हैं 16,75,000, 16,75,000 रुपीज़ फॉर अ टोटल ओरिजिनल पेंट बाइक विद लॉट ऑफ आफ्टर मार्केट एक्सेसरीज। इस बाइक को परचेज करने के लिए आप यूनाइटेड ऑटो मोटरस्पोर्ट्स सर्कुलर रोड रावलपिंडी पे विजिट कर सकते हैं या हमारे व्हाट्सएप नंबर 032154000001 पर मैसेज कर सकते हैं। व्यूअर्स नेक्स्ट वीडियो तक के लिए इजाज़त चाहूँगा। अल्लाह हाफिज़।